तो ये है मारुति की स्विफ्ट और इसमें हो रहा है फुल सस्पेंशन का वर्क और साथ में हमारा हो रहा है सर्विसिंग और साथ में माइनर जो प्रॉब्लम है वो सारा सॉल्व हो रहा है। कस्टमर से अप्रूवल आ गया है, जो भी सस्पेंशन का काम है, जैसे बेयरिंग में आवाज़ था, व्हील बेयरिंग में, तो वो चेंज किया जाएगा। तो इसका वीडियो अगर आप देखना चाहते हो तो हमारे यूट्यूब चैनल में जाके देख सकते हो किस तरह काम होता है, क्या होता है। तो सामने के दोनों टायर खुल चुके हैं, बेयरिंग, अभी इसका ब्रेक पैड चेक किया जाएगा घिस गया कि नहीं घिसा है। बाकी इसका सर्विसिंग का सामान लाया जाएगा, सस्पेंशन का सामान लाया जाएगा, तभी ठीक होगा।